एक दिन पप्पू बैंक में पिस्तौल जैसा कुछ लेकर घुसता है और चिल्लाता है, सब लोग हाथ ऊपर करो, ये बैंक लूट लिया गया है। पूरा बैंक डर के मारे चुप हो जाता है। गार्ड भी हाथ ऊपर कर देता है। मैनेजर डरते हुए बोला, देखो भाई, गलती मत करना वरना पुलिस आ जाएगी। पप्पू बोला, पुलिस को बुलाने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ 5,000 रुपए लूटूंगा। कैशियर बोला, अबे लूटने आए हो या पढ़ाई वाला लोन लेने? पप्पू बोला, बस जल्दी से दे दो, मेरे पास टाइम नहीं है। कैशियर पप्पू को 5,000 रुपए दे देता है। पप्पू भागने ही वाला होता है कि पीछे से एक बुजुर्ग आदमी बोलता है, बेटा मैं 40 साल से बैंक में काम कर रहा हूँ, पहली बार ऐसा चोर देखा जो 5,000 रुपए लेकर भाग रहा है। फिर पप्पू ने जो कहा उसे सुनकर तो आप भी अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे, लेकिन उसे सुनने से पहले कल आपको कोई बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी अगर आपने 3 सेकंड में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया। 3, 2, 1, go! तो पप्पू मुस्कुराते हुए बोला, अरे दादा चोर मैं नहीं हूँ, वह तो मम्मी ने घर का ATM कार्ड छीन लिया था और कह दिया था कि पैसे कमाने हैं, खुद कमा कर लाना। कैशियर वहीं बेहोश हो जाता है।